स्लैब सिल एक्सपेंशन जॉइंट फॉर ब्रिज कंस्ट्रक्शन। साइजेज की बात करें तो 1 मीटर विड्थ इज 320 बाई 50 mm थिक विथ लैमिनेटेड। स्लैब सिल का एक्चुअल में यूज कहाँ पे किया जाता है, जहाँ पे पहाड़ी एरिया है पे जहाँ पे ब्रिज को बनाना पॉसिबल नहीं है, कंक्रीट ब्रिज को बनाना पॉसिबल नहीं है, वहाँ पे स्लैब सिल एक्सपेंशन जॉइंट का इस्तेमाल किया जाता है। जहाँ पर अर्थ क्यूब आते रहते हैं, शेक होता है, वाइब्रेट ज़्यादा होता है। जैसे नेपाल है तो वहाँ पे नेपाल में पहले अर्थ क्यूब ज़्यादा आते हैं, पहाड़ी एरिया है तो वहाँ पे रबर का ही ब्रिजेज बनाए जाते हैं। जहाँ पे कैनाल्स वगैरह है, छोटे मोटे नाले हैं, वहाँ पे स्लैब सिल एक्सपेंशन जॉइंट का ही ब्रिज बनाया जाता है। तो कभी भी आपको स्लैब सिल एक्सपेंशन जॉइंट का जरूरत है तो प्लीज़ कॉन्टेक्ट अस 9652998932।